क्या आपके खर्राटों से सब परेशान हैं? खर्राटे लेना मजाक नहीं है, ये स्लीप एपनिया की निशानी हो सकती है। हेलो दोस्तों, आई एम डॉक्टर जयदीप चौहान, MD पल्मोनोलॉजिस्ट फ्रॉम अहमदाबाद। स्लीप एपनिया एक साइलेंट डिसऑर्डर है और उसमें नींद के दौरान बार बार सांस रुकती है और उसके कारण दिन भर थकावट, चिड़चिड़ापन और हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक्स के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आपको बहुत तेज खर्राटे आते हैं, नींद में सांस अटकती है और सुबह थकान महसूस होती है तो इग्नोर मत करो, एक्सपर्ट का ओपिनियन जरूर लो। फ्रेंड्स, खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं, बॉडी का सिग्नल हो सकता है और नींद को हल्के में मत लो। एंड फॉर सच कंटेंट डू फॉलो फॉर मोर।